हेलो माय डियर फ्रेंड्स। तो आज जल्दी से मैं डिनर कर रही हूँ क्योंकि आज मम्मी ने बोला है चंद्रग्रहण है, सो जल्दी जल्दी खाना है। तो 10 बजे से पहले ही हम लोगों ने आज डिनर कर लिया और डिनर में है पूरी और छोले। जो सुबह सुबह मम्मी ने छोले बनाए थे और पूरी अभी रेडी किया है थोड़ा सा, तो 2 पूरी खा के हो जाएगा। आज सोचा था डिनर ही नहीं करूँगी, खाने का एकदम ही मन नहीं है। और गैस पता नहीं यूट्यूब मुझे कब आन के कंप्लीट कराएगा, तो झटपट आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को। और मिलती हूँ और एक न्यू ब्लॉग के साथ। थैंक्स फॉर वाचिंग गाइस, बाय बाय, टेक केयर, डू सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल।